आज हम लोग खेलने वाले हैं एक्सट्रीम कार ड्राइविंग। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हम लोग एक एक करके सारी गाड़ियों का टेस्ट करेंगे, ठीक है? चलिए, ये गाड़ी तो सही है, अच्छा जा रहा है। ओ तेरी, इसकी टॉप स्पीड भी ट्राई करेंगे हम लोग। चलिए टॉप स्पीड ही ट्राई करते हैं। सबसे पहले एयरपोर्ट चलते हैं, रनवे पे करेंगे। एयरपोर्ट पहुंचने वाले हैं बस हम लोग। आने वाला है एयरपोर्ट। ओ तेरी, कितने बार पासपोर्ट चेक करते हैं यार। ओ सही है, 200 का स्पीड। इसकी टॉप स्पीड चेक करने की बारी आ गई है। अब हमें लेट्स स्टार्ट। आप लोग भी देखते रहिएगा। मैंने फुल एक्सेलरेट कर दिया है, अब देखते क्या होता है। 380, 350, बहुत सही। ठीक है, तो अब चल के बाकी गाड़ियाँ भी देख लेते हैं। देखेंगे सारी गाड़ियों का। अब मुझे कौन सी गाड़ी सेलेक्ट कर दी जो फास्ट होगी, इसकी ट्राई करते हैं। चलिए एयरपोर्ट। इसका साउंड तो मस्त है। पासपोर्ट, मैं अमेरिका थोड़ी जा रहा हूँ। फिर भी चलो फिर